हाय गाइस, आज फिर वही जंगल में मंगल करने के लिए आ रहा हूँ। पिछले हफ्ते आप लोगों ने मुझे कोई कमेंट करके नहीं बताया कि आप लोगों को ऐसा वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए, लेकिन क्या है आप लोगों ने कुछ भी नहीं बताया। तो मैं सोच रहा हूँ कि आप बिना बताए मैं कुछ बना देता हूँ वीडियो। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ठीक है ना। तो देखते हैं आज जंगल में मंगल कैसा होता है। तो चलते हैं मेरे साथ जंगल में मंगल करने के लिए। तो आप लोग देख रहे हैं आज लॉकडाउन की वजह से कोई जंगल में मंगल करने के लिए नहीं आ रहा है आदमी, तो पूरा सुनसान है। ये जंगल ही जंगल है, सुनसान जंगल है। देखेंगे यहाँ पे नमूना किसको मिलता है, ठीक है ना। नमूना ढूंढ रहा हूँ, अभी जंगल में नमूना कहाँ मिलेगा। ये नमूने लोग कहाँ गए, कोई पता नहीं। ये भगवान कहाँ गए आदमी लोग, जंगल में एक भी आदमी नहीं है। तो जंगल में कोई आदमी नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है। मिला, ये क्या कर रहा है? अरे बाप रे, कोई गेम खेल रहा है क्या? अरे ये क्या है? एक बार पीछे कर रहा है, एक बार आगे देख रहा है, क्या हो रहा है भाई? पूछते हैं उसको। फाइनली एक आदमी मुझे मिला। तो पूछेंगे ये आदमी क्या कर रहा है, ठीक है ना। ये आदमी क्या कर रहा है उसको जाके पूछेंगे। अभी पूछेंगे तो मालूम होगा कि ये आदमी एक्चुअली कर क्या रहा है, ठीक है ना। तो भाई क्या कर रहा है भाई? पाद रहा था, ये बोतल उड़ता है लेकिन ये तो देखने था। ये बोतल को क्या करना है? उड़ाने का है। कैसे? पाद के पाद के उड़ाना है। हाँ। कितना टाइम से ये कोशिश कर रहे हैं? हो गया आधा घंटा तक मैं कोशिश कर रहा हूँ, नहीं हो रहा है। नहीं हो रहा है। तो पाद कर रहे हैं क्या? तो एक बार देखो, एक बार मैं भी कोशिश करूँ क्या? करो करो, कितना दो में देखता हूँ। ठीक है। तो ये आदमी मुझे चैलेंज कर रहा है कि मैं पाद मार के वो बोतल उड़ा सकता हूँ कि नहीं सकता। अरे मेरा खानदान में क्या है, पत्थर को भी हिला देता है पाद मार मार के। तो आज देखेंगे पाद मार के इसको उड़ा सकता है कि नहीं सकते। तो प्लीज आप लोग देखते रहिए मेरा पाद का कंपटीशन। तो मुझे आप बताइए क्या करना है इसको? इसको पाद के उड़ाने का है। पाद के उड़ाना है। हाँ। पूरा उड़ाना है, उड़ाने का है। ठीक है मैं देखता हूँ। आप थोड़ा इधर आ जाओ। तो बास मारता क्या है पहले बोलो। बास नहीं मारता मैं, पूरा जोर है, फाइव जोर। जय महाकाल की, पाद मार के उड़ाऊंगा की। यही है ना? ये गया? इधर गया, नहीं गया? खड़ा है हुए अभी तक। रुको और एक बार देखो एक बार नहीं, 1000 बार देखो। मेरे से नहीं हो रहा, आप एक बार ट्राई करो। मेरे से तो हुआ नहीं, इसीलिए तो देखता हूँ। मारो। मेरे से नहीं हो रहा है अभी। क्या बास मारते हो यार तुम? अरे इतना नहीं, उल्टा सीधा खाया ना थोड़ा सा तो बस मरेगा, इसीलिए तो बास से ज्यादा मांगता है ना वो। ठीक है, लास्ट कोशिश। या उड़ गया, नहीं उड़ा। ठीक है, लास्ट एक हिरिम्बा ट्राई करता हूँ। आप लोग देखते रहे, हिरिम्बा का नाम लेके ये मैं उड़ाने वाला हूँ। जय हिरिम्बा। अच्छा लगा मेरा बहुत अच्छा सबका? लगा, बहुत अच्छा लगा। उड़ा दिया पूरा। उड़ा दिया ना? तो मेरे को कांग्रेचुलेशन नहीं बोलोगे? उड़ा दिया है ना। हाँ उड़ा दिया ना, तो मैं जीत गया।
ठीक है, और एक और है, क्या है? और ये है कि आपको पाद मार के पत्थर को पूरा तोड़ उड़ाना। अरे वो मैं बतले के उड़ा नहीं सका तो कोशिश तो कर सकते हैं ना। बोतली उड़ा नहीं पाया, हाँ। पत्थर को कैसे उड़ाऊंगा मैं? अरे कोशिश करो भाई। कोशिश तो कर सकता है, मगर चलो क्या बोला? कोशिश करेंगे। आ जाओ। अब क्या करूंगा, एक तो बोतल उड़ा दिया, अभी पत्थर को उड़ाने के लिए जा रहा हूँ। देखते हैं किसका भारत का जोर ज्यादा है। देखते रहो। तो देखो भाई, हाँ, बोलो। ये जो पत्थर है ना, बड़ा वाला पत्थर, हाँ। ये बड़ा वाला पत्थर है ना, हाँ। इसको आप पाद मार के उड़ाना है। हाँ, पाद मारे उड़ा सकता है। इतना जोर है? हाँ, जोर पड़ना चाहिए, क्योंकि पाद में बास होना जरूरी है। बराबर है। जो स्मेल है ना, वो कड़क होना चाहिए। आप जोर से कड़क वाला सोर्स दो, ये पूरा जल जाएगा। थुसुत में नहीं जाएगा? थुसुत में नहीं जाएगा, पूरा जबरदस्त होना, मतलब पूरा पावरफुल में देना। पावरफुल होना। तो आप ऐसा मार दो तो उड़ जाएगा। कोशिश करो एक बार। आपके नाम के डू इट। नहीं हुआ। और एक बार, और एक बार, और एक बार, और एक बार try करो। अरे यार, ये आएगा नहीं लगता है। रुक तो, मार के देखना। हो हाँ देखो, ए, आजा। हाँ मारो। ये थोड़ा हिला, थोड़ा हिस्सा हिला। ए, दादा, ठीक है, मेरे से नहीं अब मैं होगा। जा रहा हूँ। तू देखो, देखो, देखो। कूदने चले। मारो, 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 मारो। जय हिरम्बा। नहीं गया। जोर कम हो गया लगता है। ठीक है, और एक बार। एक बार कोशिश करके देखो। जय हिरम्बा। ओए। तो क्या है, मैं हवा सोर के उसको पूरा उड़ा दिया। आपको वीडियो कैसा लगा पता नहीं। तो ये जो आदमी है मुझे बहुत मस्त लगा है, ठीक है ना। ये इसका बहुत जोर है और क्या बदबू मारता है। बहुत बदबू मारता है। बदबू से पत्थर तो हिल गया, थोड़ा पीछे चला गया, ठीक है। मेरा तो और जबरदस्त बदबू निकला, जिसका वजह से पत्थर ही चल गया। तो आप लोग देखते रहिए, अभी लॉकडाउन चल रहा है, आप लोग घर में रहिए, सेफ रहिए। मेरे जैसा कोई आलतू फालतू वीडियो बना के मत घूमो, ठीक है ना। तो क्या है, लॉकडाउन के वजह से मुझे वीडियो थोड़ा लेट हो रहा है, और आज से ये जंगल वाला वीडियो जब तक लॉकडाउन खत्म नहीं होता तब तक के लिए ये मैं रुका दिया गया है। तो ये मेरा जंगल में मंगल वीडियो का आखिरी है, ठीक है ना। जब दिन अच्छा चलेगा तब और निकालेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। बाय बाय दो यार। बाय बाय दिया। बाय बाय।